इतना तेज रफ्तार से अर्थक्वेक आया था कि भाई आज तो लगा कि आज तो ख़त्म ही है। तो बेड ऐसे से हिल रहा था। मैं सोची कि मेरा चक्कर तो नहीं आ रहा है, मैं मेरी तबीयत तो नहीं ख़राब है। मैं सबका हल्ला भी मतलब इतना कम देर के लिए आया था कि बाहर मैं सोची कि सब लोग चिल्लाए विल्लाए तो मैं भी भागूं। कोई चिल्ला ही नहीं रहा था। मैं बालकनी में खड़े होके देख रही हूँ कि भाई कोई तो हल्ला करो ताकि मुझे कंफर्म हो कि सही में अर्थक्वेक यहाँ है, ताकि मैं भाग सकूँ। लेकिन शायद किसी को फील ही नहीं हुआ, सिर्फ मुझे ही फील हुआ। मैं न्यूज़ में जा रही हूँ देखने कि सही में आया है या मुझे ही फील हुआ है कि अर्थक्वेक आया है। आप लोग भी कमेंट करके बताओ अगर आप लोगों को सही में फील हुआ तो। मुझे तो 2 बार बहुत तेज झटका लगा।